हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिबजर के लव सबिस्तान खेयार समरी के बारे में। दोस्तों, ये मेडिसिन गले की खराश से राहत दिलाता है। सिबजर लव सबिस्तान खेयार समरी सूखी खांसी के लक्षणों में सुधार करता है। सिबजर लव सबिस्तान खेयार समरी मतली और उल्टी का इलाज करता है। इसके अलावा सबिस्तान खेयार समरी गले की जलन को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करता है। सिबजर लव सबिस्तान खेयार समरी सांसों की दुर्गंध का इलाज करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल माना जाता है। इसके अलावा लाउक सपिस्तान खियार समरी ब्रोंकाइटिस और एलर्जिक राइनाइटिस से लड़ता है। सिबजर लाउक सपिस्तान खियार समरी नजला जुकाम सर्दी खांसी की एक मशहूर व बेजोड़ यूनानी दवाई है। सिबजर लाउक सपिस्तान खियार समरी के इस्तेमाल से पुराना नजला जुकाम या पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। लाउक सपिस्तान खियार समरी गले की खराश को भी ठीक करती है। इसके अलावा लव सपिस्तान खियार समरी टॉन्सिल्स और गले की सूजन में भी लाजवाब काम करती है। लव सपिस्तान खियार समरी गले में किसी भी तरह का इन्फेक्शन या सूजन को दूर करती है। सिबजर लव सपिस्तान खियार समरी जो सामान्य सर्दी खांसी बहती नाक नाक की भीड़भाड़ और गले में खराश के लिए एक हर्बल फार्मूला है। इसके अलावा सिबजर लव सपिस्तान खियार समरी पुरानी और तीव्र ब्रोंकाइटिस और काली और दमा की खांसी के इलाज में भी बहुत ही ज़्यादा प्रभावी है। सिबजर लहू सबिस्तान खियार समरी खांसी के लिए एक प्रभावी हर्बल उपचार के रूप में कार्य करता है। लहू सबिस्तान खियार समरी की अगर बात करें तो यह सर्दी जुकाम गले की खराश टॉन्सिल जैसी बीमारियों की एक बेजोड़ दवाई है। सिबजर लहू सबिस्तान खियार समरी नजला जुकाम और खांसी की एक मशहूर व बेजोड़ यूनानी औषधि है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से पुराना नजला जुकाम या पुराने से पुरानी खांसी आसानी से ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, इस तरह से इस यूनानी मेडिसिन के बहुत सारे फ़ायदे आपको देखने को मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इस प्रोडक्ट को ऑनलाइन परचेज़ करने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए कुछ ऑनलाइन ऐप्स के माध्यम से इसको परचेज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का लव सबिस्तान खियार समरी का कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।